मौसम में बदलाव आते ही खांसी जुकाम होने लगता है। बहता हुआ नाक, सिर दर्द, बदन दर्द से इंसान की हालत खराब हो जाती है। इससे तुरंत राहत पाने के लिए लोग कई सारी दवाइयों का सहारा लेते हैं। इन दवाओं से खांसी जुकाम तो ठीक हो जाती है, मगर सेहत पर गलत असर पड़ता है। ऐसे में आज हम आपको कुछ ऐसे आसान से नुस्खे बताएंगे जो बिना साइड इफेक्ट के खांसी जुकाम ठीक कर देंगे। हल्दी। खांसी जुकाम से राहत पाने के लिए 1 गिलास गर्म दूध में 1 चम्मच हल्दी पाउडर मिलाकर पिएं। इसके साथ ही सूखी हल्दी को जलाकर उसका धुआं सूंघने से जुकाम ठीक होता है। तुलसी। तुलसी खांसी जुकाम के लिए किसी औषधि से कम नहीं है। तुलसी के 2 से 4 पत्ते चबाने से गले की खराश और खांसी से राहत मिलती है। आप चाहें तो इसे चाय में उबालकर भी पी सकते हैं। अदरक। अदरक का रस शहद में मिलाकर खाने से भी खांसी दूर होती है। बलगम होने पर रात को सोने से पहले दूध या चाय में अदरक उबालकर पिएं। आपकी सेहत में जल्द सुधार होगा। इलायची। इसको चाय में उबालकर पीने से जुकाम खांसी नहीं होता। यदि फिर भी जुकाम हो जाए तो इलायची के दानों को रुमाल में लपेटकर सूंघने से जुकाम से निजात मिलती है।